भी पता लगा, कुछ लोगों ने मैसेज डाला कि जी यहाँ अनाज की जरूरत नहीं है पंजाब में। आपके सामने मौसम सख्त खराब है, सुबह से अभी तक बारिश नहीं रुकी है। और जिन लोगों को हम अनाज दे रहे हैं, पहले एक बात सुनो, अगर आपने उनको एक किट दे दी तो क्या एक किट में वो एक महीना खा लेंगे? नहीं खा सकते ना। तो इसका मतलब अगर एक घर वाला 3, 4, 5 किटें ले गया तो उसका तभी एक महीना गुजारा होगा। मजदूर की तो मजदूरी भी रुकी हुई है ना। तो ये कह देना कि जी जरूरत नहीं है, उनको ज्यादा जरूरत इसलिए ताकि वो एक महीने तक पानी उतरने के बाद भी जिंदगी पटरी पर नहीं आएगी, इसलिए उनको डबल फीड देने की जरूरत है। इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह ताला, ठीक है।